बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान वेदर लाइव में हम आपको वेलकम कहते हैं। नाजरीन, महकमे मौसमियात ने आने वाले 24 घंटों के दौरान मज़ीद मूसलाधार बारिशों यालाबारी आंधियों के हवाले से बड़ी अपडेट सुना दी। तो बड़ी अपडेट लेकर आपके खिदमत में हाजिर हूँ। अगर आप रोज़ाना चाहते हैं कि मौसम के हाल से बाखबर रहें तो बराए मेहरबानी चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, शुक्रिया। वेदर लवर्स, ताज़ा तरीन मौसमी सूरत हाल के मुताबिक इस वक्त मगरबी हवाएं पूरी शिद्दत के साथ मुल्क भर में दाखिल हो चुकी हैं। गरज चमक के तूफ़ानों की तश्कील कराची तक कश्मीर जारी है। बलूचिस्तान, सिंध, पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों से बारिश शदीद यालाबारी की इतलात मौसूल हो रही है। मज़ीद तफसीलात के मुताबिक आने वाले 24 घंटों के दौरान ये सिलसिला मज़ीद शिद्दत पकड़ेगा और बारिशों का बाइस बनेगा। इस दौरान इस्लामाबाद, लाहौर, रावलपिंडी, मरी, मुल्तान, फैसलाबाद, भावलपुर, भावलनगर, कोई सलीमान और पंजाब के छोटे बड़े शहरों में गरज चमक के साथ बारिश और बाज़ मकामात पर शदीद तरीन यालाबारी का इम्कान है। ताहम कराची, हैदराबाद, दादू, शहीद बेनज़ीराबाद, जमशोर, सखर, लारकाना, जैकोबाद, मीरपुर खास, थरपरकर समेत सिंध के भी दीगर छोटे बड़े शहरों में गरज चमक के साथ बारिश और बाज़ मकामात पर शदीद तरीन यालाबारी के इम्कान आते हैं। जबकि पिशावर, कोहाट, मर्दान, पारा, चिन्नार, बन्नू, डेरा इस्माइल खान, सोआ, चित्राल, धीर, कोहिस्तान, शिंगला, कोयटिया, जोब, खुसदार, डेरा बुगटी, पंजगोर, तुरबत, मकरान समेत बलूचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा के भी दीगर छोटे बड़े शहरों में बारिश और शदीद तरीन यालाबारी का इम्कान है। इस दौरान पहाड़ी इलाकों में शदीद बारिश के बाद लैंडस्लाइडिंग और नदी नालों में तुगयानी के इम्कान आते हैं। जबकि कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान, मुजफ्फराबाद, रावलाकोट, स्कर्दू, अस्तोर, गिलगित, गड़ी, दोपट्टा और दीगर वादियों में मूसलाधार बारिश शदीद तरीन यालाबारी का इम्कान है। लैंडस्लाइडिंग का भी खतरा मौजूद है।